आना है। वीएसके मिनी सीमेंट प्लांट, सीलिंग बोर्ड, काउलिन, डोमेस्टिक ऑयल एक्सपेलर और यहां तक कि हाईटेक प्लांट टेक्नोलॉजी जैसे कि एक्रिलामाइड, सिलिका जेल, इलेक्ट्रॉनिक ग्रेड, पोटेशियम सिलिकेट, क्रोम फ्री लिग्नाइट प्रमुख हैं। ये सूची बढ़ती जाती है और इसी तरह नीस्ट भी। मिनी और टाइनी सीमेंट प्लांट से संबंधित भवन निर्माण टेक्नोलॉजी कम लागत वाला सीमेंट जो कि इलाइट और बिलाइट से भरपूर है और ईंधन के रूप में धान के भूसे पर आधारित है। कृषि छीजन से सीलिंग रॉड, छत बनाने के लिए फेरो सीमेंट तथा स्टोरेज टैंक इस संस्थान की कुछ एक विशिष्ट तकनीक है। लघु उद्योगों के महत्व को समझते हुए इस क्षेत्र के तेजी से विकास के लिए इस संस्थान ने ऐसी छोटी छोटी टेक्नोलॉजी विकसित की है जिससे पहली बार बने उद्यमी प्रोत्साहित हो सके, जैसे कि कार्बन पेपर, सिंथेटिक गोंद, गम्ड पेपर टेप, पेपर स्लेट और बोर्ड, प्रिंटिंग इंक, मोल्डेड एग्रो बेस्ड उत्पाद, लिक्विड डिओड्रेंट, हर्बल रूम फ्रेशनर और ऐसे बहुत से उत्पाद जिन्हें बहुत कम लागत से बनाया जा सकता है और प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि हो सकती है ताकि इस क्षेत्र में बड़े पैमाने पर परिवारों को वित्तीय सुरक्षा प्रदान की जा सके। लेबोरेटरी द्वारा हमेशा युवा उद्यमियों को प्रोत्साहित किया जाता है कि वो छोटी और आसान टेक्नोलॉजी अपनाकर अपना काम धंधा शुरू कर सकें। एक ऐसी ही टेक्नोलॉजी लो डस्ट चॉक पेंसिल का उत्पादन है। इस समय देश के विभिन्न भागों में 2 दर्जन से अधिक उद्यमी इसका कमर्शियल उत्पादन कर रहे हैं। The next experts coming with a very good heart to help us in our endeavor to ameliorate poverty and unemployment. So, Dr. R.K. Sharma and Dr. R.K. Odhikari are very much here from the beginning to help us, guide us, and work as a friend, philosopher, and a guide. In their help, we have fashioned one laboratory, mushroom laboratory, tissue culture laboratory. RL has helped us with machineries and this at the same time technical know-how. So we have this desire that all over Assam we will do this thing and we will spread to Northeast also with the help of NEIST. Swapnil team CSIR. नीस्ट ने CSIR की अन्य प्रयोगशालाओं के साथ मिलकर इस क्षेत्र के विकास में विभिन्न परियोजनाओं के माध्यम से सक्रिय भूमिका निभाई है। एक कदम आगे बढ़ते हुए इस संस्थान ने विश्वविद्यालयों और उच्च शिक्षा संस्थानों के साथ अनेक करार किए हैं। I am very happy to share with you that Finer and NIST we have exchanged MOU for the exchange of technology in the field of aromatic essential oils, then development of mineral-based industries. Apart from citronella oil, there has been technology transfer in terms of your coal-based unit. That means coal, which is available here in Northeast, that low-ash content, high-sulfur content coal, which is being converted into low-ash metallurgical coke. There also, this technology has helped lot of industries to come here. विद्यार्थियों के युवा मन में वैज्ञानिक रुझान विकसित करने और उच्च शिक्षा के क्षेत्र में विज्ञान को बढ़ावा देने के लिए लेबोरेटरी पिछले 2 दशकों से साइंस मोटिवेशन प्रोग्राम चला रही है। In this laboratory, we have been organizing a program called the Science Motivation Program for school students of the Northeastern region. In this program, we bring students from the states of the Northeastern region
They are school students, mostly from classes 9 or 10. And then they stay here for a few days, sometimes for 5 days, sometimes for more than a week. And there were programs of even 20 days duration. They start interviewing scientists also, visit various other institutions of science and research, scientific museums, and historical monuments and architectural places, biosphere reserves, and ecological hotspots. Then they also give demonstration on their part, carry out experiments with low-cost and no-cost devices, and various other forums are given to them to consult the library, to carry out projects, so that they are exposed to the world of science and they get enthusiastic about the world of science. सन 2007 को आदर्श वर्ष के रूप में मनाते हुए हम आने वाले वर्षों में राष्ट्र सेवा के प्रति अपने आप को पूर्ण प्रतिबद्धता और अत्यधिक उत्साह से पुनः समर्पित करते हैं। The contributions of the laboratory can be categorized as public goods, social goods and services. The laboratory has catalyzed a number of students to take to science and has trained number of graduate, postgraduate students for taking to PhD. And during this year, the laboratory has produced 300 PhDs. सन 2007 में RRL जोरहाट से नीस्ट तक की यात्रा से न सिर्फ इस संस्थान के कार्यक्षेत्रों का विस्तार हुआ है, बल्कि हमसे की जाने वाली उम्मीदें भी बढ़ गई हैं। हम सभी को इस संस्थान की मान्यता पर गर्व है। विजय पताका फहराने में दृढ़ विश्वास और निवासियों को लाभ पहुंचाते हुए हम प्राकृतिक संपन्नता के लिए प्रकृति के सामने नतमस्तक हैं। इस संस्थान के समर्पित वैज्ञानिक सभी वैज्ञानिक क्षेत्रों के विकास के प्रति समर्पित हैं। भविष्य में हमारा लक्ष्य राष्ट्र और मानवता को लाभ पहुंचाना है। ISO 9001:2000 प्राप्त होना मात्र एक संकेत है कि गुणवत्ता और कार्य निष्पादन में कोई समझौता नहीं होगा, और कदाचित यही कारण हमें अपने देश और CSIR की प्रमुख अनुसंधान प्रयोगशालाओं में से एक बनाता है।